साला मेरे जितने भी दोस्त हैं सबके पास बाइक है और मेरे पास ये खटारा साइकिल। अब बहुत हो गया। आज ही जाकर बोलता हूँ मम्मी से कि मुझे भी एक अच्छी सी बाइक दिला दे। अब मैं बच्चा नहीं रहा। मम्मी एक बात बोलूं? हाँ बोलो। नहीं, तुम पिटाई करोगी। अरे नहीं करूंगी पिटाई, बोलो क्या बात तुम है। दुनिया की सबसे बेस्ट मॉम हो। मुआ। हाँ ठीक है, बोलो क्या बात है। दरअसल बात यह है मम्मी कि मेरे सारे दोस्तों के पास बाइक है और मेरे पास वो खटारा साइकिल। तो तो मम्मी पापा से बात करके मुझे एक न्यू बाइक दिला दो ना प्लीज। नहीं, तेरे पापा नहीं मानेंगे। अरे तुम बोलो ना उनको, वो जरूर मानेंगे। ठीक है, मैं देखूंगी उनसे बात करके, लेकिन बाइक लेकर छपरी मत बनना। अरे नहीं मम्मी।